हेलो गाइस, आज हम लोग आए हैं यहाँ पे अनबॉक्सिंग करने से। हाँ, इस चीज़ का अनबॉक्सिंग देख सकते हैं। ये पहले ही अनबॉक्स हो चुका है इधर से। हाँ, चलो खोलना चाहिए। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। सॉरी। ये सस्ता फोन का वीडियो बन रहा है हम लोग का आज। मतलब कुछ भी। हाँ, iPhone 13 Pro Max नहीं क्या? ऐसा नहीं है हम लोग के वो लगता है YouTube हमें पैसा नहीं देगा अभी। आप लोग जरूर लाइक करना अगर iPhone 13 का चाहिए। अगर आप iPhone 13 का अनबॉक्सिंग चाहिए तब जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। पैसे तो मिलेंगे, पैसा ही नहीं हम लोग के पास। चलो शुरू करते। देख सकते हैं हम लोग कटिंग कर रहे हैं। चिंग चिंग। ये तो हाथ है। ये कुछ नहीं है, नाइफ है ठीक है। कट ये देख सकते हैं। हेलो, ये हाथ खुला। टी टी। चुप रहेगा वो रेकॉर्डिंग के औलाद। और अंदर कुछ नहीं है। असली फोन नहीं है यहाँ पे। असली फोन फेंका गया कब का। पागल। खोलते देते सबको पहले। ओ हाँ, ये तो है चार्जर भी। इतना जल्दी नहीं। जैसे आप लोग देख सकते हैं आईफोन ये रहा। ये आईफोन नहीं है, Redmi Note 11 है। हाँ, तब भी चलता है। और ये खुला और ये निकला एक और पैकेट ताकि फोन एकदम बेहतर रहे, इसीलिए 2 पैकेट। पता चला एक और पैकेट निकल गया। ये निकलते क्या निकलेंगे। खुला। कैसा फोन है, निकलता नहीं है। इसके साथ तो कवर भी मिला है। हाँ, तो कवर नहीं मिलेगा। देखिए ये है हम लोग का नया फोन। हो सकता है इसमें चैनल चेंज हो जाए। और आप लोग देख सकते हैं इस बॉक्स में और भी सामान आता है। जैसे एक चार्जर का ऑब्वियसली, और एक ये वाला चार्जर। और कुछ नहीं आता। देखिए और कुछ नहीं है। एक कितना दिखाओगे? ये देखिए, इसको भी मैं निकाल। आप लोग देख सकते हैं कितना ये लंबा है। तुमने इस रूम को कचरा खाना बना दिया। सही बोले। अब मम्मी डांटेगी, पूरा रूम झाड़ू लगवाएगी मुझसे। देख सकते हैं आप गरीब, इसीलिए तो कितना लंबा है ये वायर। फोन भी एक बार देख लीजिए। फोन बहुत छोटा है। अरे बिना कवर के दिखाओ ना। हाँ, बिना कवर के फोन देखे आप लोग। हाँ, फिर हम लोग हमसे कुछ नहीं होता। खुल जाना, खुल जा। ये बाबूराव का स्टाइल है रे। सही बोली। स्टाइल है रे। एक गद्दा में जाकर करो, पता चला गिर गया। नहीं खुल गया। जैसे आप लोग देख सकते हैं ये क्या ग्लू से चिपकाता है ये लोग। ग्लू का ही कवर ये है। देखिए, ये है ऐसा कलर है। ये बहुत ही बकवास कलर नहीं है। देखो ये कवर तो ट्रांसपेरेंट ही है। तो उससे क्या कुछ दिख रहा है आप लोग को? अच्छे से आप लोग नहीं दिख रहे ना। ये चलो। हाँ, ठीक ये है। अंदर गया। बहुत हुआ, शायद बहुत हुआ। नहीं, बहुत कम हुआ। घुस जा। वैसे हम लोग ट्रिगर इंसान मिथपैटिक कैरी मिनाटी के फैन है। पता था, किसी को नहीं पता था अभी। ये हम लोग शांति से इसको इधर रखते इसका पूजा करते हैं। ओ परेशान हो गया। अब आपको एंड दिखाते हैं। देखते हैं इसके पास क्या क्या है। देखिए, इधर ये है, इधर ये है, इधर ये है। कुछ भी दिखा दे रहे हैं। बंद करो वीडियो। और नहीं आप लोग जैसे देख सकते हैं बहुत ही लंबा है, बहुत ही लंबा। और ये इसका स्क्रीन मेरे हाथ से कम ही है, उंगली जितना बड़ा है। इसका यहाँ पे एक कैप है, ठीक है। देखिए गाइस, इसका कैप कितना पास से दिखा दोगे?
क्या दिखाने के लिए कुछ भी इसमें कर एक सकते हैं। होल है, देखे। एक गिर जाएगा सारा फोन और वो सब, और ये भी टूट जाएगा। उनको क्या पता। और इसमें देखिए एक और होल है। वो तो सबको ही पता है, दिखाने का कोई जरूरत और नहीं है। इधर एक और भी होल है। अरे इसका दिमाग खराब हो गया ना, इसलिए लग रहा है पहली बार ये जैसे आप लोग देख सकते हैं बहुत लंबा है, guys, दिखाई नहीं पा रहा है ये कैमरा। हम लोग अभी जैसे आपको पता है ये अभी का भी अर्थ पे पैदा होकर 9 साल हुआ है इसका। गाइस अब आपको हम लोग असली लेंथ दिखाए। जैसे आप लोग देख सकते हैं ये गेम और ये ज़ेब का मरा हुआ बॉडी, ये ज़ेब का भूत हंस रहा है फिर से। जैसे आप लोग देख सकते हैं मेरा ही एक साइड से तुम पकड़ो, दूसरे साइड से हम पकड़े इसका असली क्या मेरा लेंथ। भूत को बोल रहा है? भूत तो ओ देखिए कितना लंबा है ये। भूत हम भी हाँ हाँ चल चल के लिए आते हैं यार। कुछ 6 मिनट इसको उठाते हैं। आपको जैसे आप लोग देख सकते हैं ये भी बहुत बड़ा ही है यार, ये भी एक प्लास्टिक के अंदर है। वाह पता चला ये भी प्लास्टिक के अंदर था। बंद हो जा। क्यों? क्योंकि हाँ हमको ये नहीं पता ये प्लास्टिक के होते तो ऐसे बाय बाय निकाल रहे इसका ये कवर। ठीक है जैसे आप लोग देख सकते हैं इधर एक लाइक ये है, ये कैमरा है ठीक है, और पीछे में ना पूरे 4 कैमरा है। लग रहा है ये पहली बार ही अर्थ पे आया है। हाँ सही बोले। ये आप लोग देख सकते हैं ना रेड लाइट। हाँ ये ना क्या करता है ना, हाँ नाइट विजन देता है इसको। ये रेड लाइट से ना आप जब रात को नाइट मोड में फ़ोटो खींचेगा तो एकदम मस्त फ़ोटो आएगा लाइट्स के साथ, इसी रेड लाइट के वजह से। यार ये खत्म नहीं। जनरल नॉलेज है ये, जनरल नॉलेज बहुत अच्छा है। फिनिश करो वीडियो। और ये वीडियो और आप लोग देख सकते हैं अनबॉक्सिंग हो गया, सारे पार्ट्स दिखा दे रहे हैं। ये है इसका बॉक्स, इसको ज्वाइन कर दे रहे, नहीं तो हम लोग पिट जाएंगे मम्मी से। ये है इसका ये पार्ट केबल, ये सब इसको भी कचरा अंदर डालो। ये सब कचरा है। हाँ कचरा देखो। ए वो बॉक्स का है। हाँ हो रहा। ये तेरा सब कचरा आपके सामने ही रख दे रहे। क्या कचरा क्यों दिखा रहे हो? क्योंकि हम लोग कचरा से आए हैं। सही पुलिस। हम लोग बहुत सस्ते हैं इसलिए हम लोग को मीन्स खुद बोलना पड़ता है, हम लोग लगा नहीं पाते हैं। बहुत सस्ते आदमी है हम लोग। नहीं हम लोग तो वीडियो कैसे बना रहे हैं, गरीब बोल रहे हो जो। अरे यार ये तो मेरे पापा का नहीं, लाइक ये तो हम किसी बाहर वाले से उधार पे मांग के लाए ना। अरे गलत चीज बता दी है। करवा दिए। जैसे आप सुन सकते हैं, आप एक वीडियो पे तो शूजा लिखा हुआ रहेगा, वही आदमी को अभी कहीं भी चले जाते हैं, वो अड्डाबाजी मारता है और चले जाता है साइकिल चलाते चलाते। अरे क्या तुम क्या कर रहे हो गधे? वो सब दिखाने का जरूरत नहीं है जो है। आज सुबह हम लोग फ्रूटी भी पिए थे, इसीलिए ये भी कचरा फेंक देते हैं। जा फेंक मेरे बेटा फेंक। हम लोग कूड़े वाले, तब हम लोग कूड़ा को अपने पॉकेट हर चीज में रखते, गली चीज नाम खराब कर दिया ये लड़का। गाइस ये लेट तो हो गया, देख सकते हैं। प्लीज ट्रिगर्ड इंसान हमें कभी भी रोस्ट नहीं करिए, हम आपके सब्सक्राइबर हैं। हमें क्षमा करिए, ट्रिगर्ड इंसान हमें कभी रोस्ट मत करिएगा। क्या दिखा रहे हो? गधे क्या दिखा रहे हो? ए गधे क्या
मतलब कुछ भी। हाँ ठीक है। ये घुस जाना। अब खत्म कर दे वीडियो। रुको रुको, लाइक शेयर सब्सक्राइब बोलना बाकी, और इसको प्लीज लाइक शेयर। ये पहले बंद करके हम लोग पूरा दिखाएंगे कैसा दिख रहा था फोन जब वो आया था। जब वो आया तो एकदम उसका घमंडी बन के हम लोग इतना जल्दी थे, इतने खुश, हम लोग उसका वही वाला रैपर फोड़ दिए। हाँ ठीक है, तुमको यार ये घुसता नहीं है। घुसेगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि हम बदवा दिए थे इस पैकेट को कि फोन इसके अंदर कभी घुसेगा नहीं। तो हट, इसको बड़ा करके हम घुसाएंगे। ऐसे भी पहले से ही फट चुका, अब फायदा नहीं है। नहीं है। है नहीं है। तुम खुद बोल दिए है। हम भी फाड़ डालेंगे एकदम उस रैपर को। कचड़ा खाने का स्टॉल है, अभी फेंक देते हैं इसको, कुछ काम का नहीं आता है। सॉरी आप हमें गरीब नहीं समझिए, पर हम लोग गरीब है। हम लोग गरीब मत समझिए, पर हम लोग गरीब है। बाय। नहीं गधे मत कर। ए गधे, जेब मत करो, पिट देंगे। मैं झुक जाएगा तो जा झुकना। हाँ ठीक है। गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जेब झुक रहा है। तो ऐसे पॉटी करने के लिए भी झुकता है। अच्छा और नहीं दिखाई, नहीं तो अभी बैन हो जाती यूट्यूब से। अभी हम लोग का वीडियो बोलता होगा बैंड ही होना चाहिए, और तुम ये क्यों बोले? क्या? हम लोग बैंड नहीं होंगे। पहाड़ी वाले से फोन ला देते सस्ता सस्ता, ये खरीद के लाए, ये तो पहाड़ी वाले से ला दिए। घुस जाना। चल ये क्या? फटी गया है आखिर में आखिरकार हम जो बदवा दिए तो वो काम करा। ये ले। अरे दूसरा पैकेट में घुसाना हो गया। अब बदुआ मत देना। हम बदुआ देते हैं कि हमको कंचपड़ी नहीं पड़े। अरे मत। हाल तेरे जहेब के पापा। यार दूसरा पार्ट कहाँ है इसका, ऊपर वाला? ये तो मेरे पास है। नहीं, जो ये क्या है? ये क्या हो गया? ये देखिए, ये लॉक हो गया। यहाँ पे हम लोग का ये अनबॉक्सिंग खत्म होता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब टू बी ऑल एंड फॉलो आवर चैनल। वो लाइक शेयर सब्सक्राइब, लाइक शेयर सब्सक्राइब आवर बाय बाय आवर चैनल। रुक ये सॉरी हम क्या लगा, हम लोग रुक गए। ये है इसके अच्छे मूव्स। रेडी है हम लोग?
हाँ मेरे भी। हे। अभी मेरे